फोर व्हीलर से जा रहे थे कहीं, तो एक कुत्ता उनकी लापरवाही से उसको भयंकर चोट लगी, बट वो बहुत करा रहा था, तो ये आगे चले गए किसी कारणवश। इनको लगा कि वो पधार गया होगा, ऐसा लगा। तो महाराज जी ऐसा अपराध बन गया, तो उसका मोचन के लिए क्या उपाय? कार चढ़ा दो, कह दो पाप मोचन बताओ। आप समझो, तुम्हारी आंखें हैं, सावधानी पूर्वक चलाना चाहिए। अगर ऐसी घटना घट जाती तो आप उतरिए, आप दयावान बनिए। उसका कोई नहीं है, उसको आप देखिए कि क्या उसकी हालत है। उसका पैर टूट गया, उसका क्या पता लगाइए, यहाँ कोई पशु अस्पताल है क्या, आप उसको ले जाइए। तो आपका कर्तव्य बनता है, क्योंकि आपने उसका अंग भंग किया है, तो कम से कम वो जैसा हालत में हो, ऐसी परिस्थिति में औषधि आदि के द्वारा उसको। लोग ऐसा पशुओं के प्रति नहीं देखते, तो फिर तुम्हारे प्रति कौन देखेगा जब तुम्हारा एक्सीडेंट होगा। विश्वास मानिए, एक एक कर्म का फल आपको भोगना पड़ेगा। तो दयावान बनो, उस समय उसकी सहायता करो। पशु है, वो किसी से नहीं कर सकता, केवल रो सकता है। जब वो रोएगा, परमात्मा सुनेगा, तो तुम्हारे लिए हिसाब तैयार हो जाएगा। महाराज सबसे